नमस्कार दोस्तों, यूपी मौसम समाचार यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के मौसम की जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। उत्तर प्रदेश में बदलने वाला है मौसम का मिजाज। अगले 48 घंटे के दरमियान उत्तर प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश, आंधी तूफान को लेकर रेड अलर्ट जारी किया गया है। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, पिछले 2 दिनों से उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर हिस्सों में तेज़ आंधी के साथ बारिश हो रही है। इससे फसलों को काफ़ी नुकसान भी पहुंचा है। अभी मौसम विभाग ने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ की वजह से 12 अक्टूबर तक उत्तर प्रदेश में मौसम का जो हाल है वो लगातार बदलता रहेगा। कई जगहों पर आंधी के साथ बारिश होगी तो कई जगहों पर गर्मी फिर से परेशान करेगी। कौन कौन से ज़िले में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है, पूरी जानकारी डिटेल से आपको देंगे, तो आपका अपना चैनल है, लास्ट तक वीडियो को पूरा देखिएगा। उत्तर प्रदेश में मौसम लगातार चेंज होता जा रहा है। मौसम विभाग ने बताया कि उत्तर प्रदेश में आज से लेकर के अगले 3 दिनों तक गरज चमक के साथ बौछारें रहेंगी। इस दौरान दोनों हिस्सों में कहीं कहीं पर बादल गरजने, बिजली गिरने का भी अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही पश्चिमी यूपी में कई जगहों पर 30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से झोंकेदार हवा चलने का भी अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की माने तो उत्तर प्रदेश में सोनभद्र, मिर्ज़ापुर, चंदौली, वाराणसी, संत रविदास नगर, जौनपुर, गाजीपुर, बस्ती, आजमगढ़, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती में बादल गरजने एवं बिजली चमकने की संभावना है। साथ ही बहराइच, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, हरदोई, फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर नगर, कानपुर देहात, उन्नाव और लखनऊ में भी बादल गरजने व बिजली गिरने के आसार जताए गए हैं। इसके साथ ही बाराबंकी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, औरैया, अमरोहा, मुरादाबाद, बिजनौर, रामपुर, बरेली, पीलीभीत, शाहजहाँपुर, संभल, बदायूं और आसपास के इलाकों में तेज़ आंधी के साथ बारिश को लेकर चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग की माने तो आज से कई जगहों पर तेज़ बारिश का दौर जारी रहेगा, जबकि कुछ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी का जो रिकॉर्ड है वो भी देखने को मिल सकता है। कई जगहों पर मौसम विभाग के मुताबिक भारी बारिश होगी। वाराणसी में बारिश ने 136 साल का रिकॉर्ड तोड़ा है दोस्तों। मिर्ज़ापुर, चंदौली में लगातार भारी बारिश हो रही है, जिसकी वजह से रेड अलर्ट जारी किया गया है। कई जगहों पर भारी बारिश की वजह से काफ़ी ज़्यादा जल भराव की स्थिति पैदा हो गई है। मौसम विभाग की माने तो उत्तर प्रदेश के कई जिलों में आज भी बारिश के साथ ओले पड़ सकते हैं। मौसम विभाग ने सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, शामली, गाजियाबाद, हापुड़, बुलंदशहर, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, गौतम बुद्ध नगर, बिजनौर, कासगंज, संभल, अमरोहा, बदायूं और आसपास के इलाकों में तेज़ हवाएं चलने की चेतावनी जारी की है। इन जिलों में बिजली गिरने और बादल गरजने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर अतुल कुमार सिंह ने बताया कि राजधानी लखनऊ में सुबह से ही बादल छाए हुए हैं। कई जगहों पर 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। कुछ जगहों पर हल्की बारिश हुई। बादल छाए रहने, हल्की बारिश होने और हवाओं से मौसम सुहाना बना है। दोपहर बाद मौसम पूरी तरह से साफ हो जाएगा। आने वाले 48 घंटे के दरमियान उत्तर प्रदेश के कई जिलों में मौसम का मिजाज लगातार बदलेगा दोस्तों। मौसम विभाग ने बताया कि अरब सागर में नया तूफान भी सक्रिय हुआ है और इसके साथ ही अभी एक नए पश्चिमी विक्षोभ की वजह से उत्तर प्रदेश के मौसम में लगातार बदलाव आ रहा है। आंचलिक मौसम विज्ञान केंद्र लखनऊ के अनुसार उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों में बारिश का दौर जारी रहेगा। इस दौरान पूर्वी यूपी में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया, जबकि कुछ पश्चिमी इलाकों में जो है वो मौसम प्रभावी रहेगा। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि बंगाल की खाड़ी में बने लो प्रेशर एरिया और उसके उत्तर की ओर बढ़ने के कारण यह प्रणाली उत्तर प्रदेश के अधिकांश इलाकों को प्रभावित कर सकती है। मौसम विभाग के ताज़ा बुलेटिन के अनुसार उत्तर प्रदेश में गाजीपुर, बलिया, मऊ, देवरिया, महाराजगंज, गोरखपुर, कुशीनगर और सिद्धार्थनगर जिलों में भारी बारिश के आसार हैं। इन जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने चेतावनी दी है कि इन इलाकों में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती हैं और कहीं कहीं पर वज्रपात की घटनाएं भी हो सकती हैं। स्थानीय प्रशासन को अलर्ट रहने के लिए निर्देश दिए गए हैं। विद्युत विभाग और आपदा प्रबंधन इकाइयों को विशेष निगरानी रखने को कहा गया है, ताकि बारिश और बिजली गिरने से होने वाली सभी संभावित क्षति को जो है वो रोका जा सके। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी मानसूनी बादलों की सक्रियता बनी रहेगी। विभाग के अनुसार मेरठ, सहारनपुर, बागपत, नोएडा, मथुरा, आगरा, गाजियाबाद, अलीगढ़ में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। कुछ इलाकों में तेज हवाओं के साथ गरज चमक के भी आसार हैं। कृषि विशेषज्ञों का कहना है कि यह बारिश जहां धान की फसल के लिए राहत लेकर आएगी, वहीं जिन क्षेत्रों में कटाई का काम शुरू हो चुका है वहां बेमौसम बारिश नुकसानदायक भी साबित हो सकती है।
खेतों में जल भराव से फसल के सड़ने और दाने की गुणवत्ता पर असर पड़ने का खतरा है। लखनऊ, वाराणसी और प्रयागराज में भी होगी बारिश। राजधानी लखनऊ, वाराणसी, प्रयागराज, फैजाबाद, सुल्तानपुर और अमेठी जैसे जिलों में भी अगले 3 दिनों तक छिटपुट बारिश के आसार हैं। लखनऊ में देर शाम से बूंदाबांदी शुरू होने की संभावना जताई गई है, जबकि गुरुवार और शुक्रवार को हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। मौसम वैज्ञानिक अतुल कुमार सिंह ने बताया कि बंगाल की खाड़ी में बना लो प्रेशर सिस्टम उत्तर प्रदेश की ओर खिसक रहा है, जिससे पूरे प्रदेश में नमी बढ़ेगी और तापमान में गिरावट दर्ज होगी। मौसम विभाग की माने तो उत्तर प्रदेश के कई जिलों में आने वाले 24 घंटे के दरमियान आंधी, तूफान और बारिश का जो कहर है वो लगातार जारी रह सकता है। 12 अक्टूबर तक बारिश का दौर जारी रहेगा। 7 अक्टूबर और 8 अक्टूबर को पश्चिमी यूपी में कहीं कहीं पर बारिश व गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। इस दौरान दोनों हिस्सों में कहीं कहीं पर बादल गरजने, बिजली चमकने का अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही पश्चिमी यूपी में कुछ जगहों पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तेज झोंकेदार हवा चलने का भी अलर्ट जारी किया गया है। बलरामपुर, आजमगढ़, गोंडा, बस्ती, गाजीपुर, संत रविदास नगर, जौनपुर, चंदौली, मिर्ज़ापुर, सोनभद्र, गोंडा और आसपास के हिस्सों में आज और कल तेज आंधी के साथ बारिश को लेकर चेतावनी जारी की गई है। इसके साथ ही लखनऊ, उन्नाव, कानपुर नगर, कानपुर देहात, कन्नौज, फर्रुखाबाद, हरदोई, सीतापुर, लखीमपुर खीरी और बहराइच में भी आंधी, तूफान और बारिश को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक 8 अक्टूबर से पश्चिमी यूपी और 9 अक्टूबर से पूर्वी यूपी में बारिश का दौर जो है वो थमने के आसार हैं और मौसम शुष्क हो जाने की संभावना है। साथ ही बारिश का दौर थमने के बाद आगामी 3-4 दिनों के दौरान प्रदेश के कुछ और हिस्सों से मानसून वापसी के लिए परिस्थितियां अनुकूल होने की संभावना है। 8 अक्टूबर को पश्चिमी यूपी में मौसम साफ है, जबकि पूर्वी यूपी में कहीं कहीं पर बारिश की संभावना है। 8 तारीख से प्रदेश में भारी बारिश का सिलसिला पूरी तरह से थम जाएगा, लेकिन कई जगहों पर हल्की बारिश का जो दौर है वो लगातार जारी रहने की संभावना जो है वो मौसम विभाग की तरफ से जताई जा रही है। भारतीय मौसम विभाग ने बताया कि उत्तर प्रदेश के मौसम में लगातार बदलाव का दौर जारी रह सकता है। 8, 9 और 10 अक्टूबर को भी कई जगहों पर हल्की बूंदाबांदी के आसार जताए जा रहे हैं। दीपावली के त्यौहार करीब है और मानसून की वापसी हो चुकी है। इसके बाद भी कई राज्यों में बारिश का दौर जारी है। मौसम विभाग ने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ की वजह से उत्तर प्रदेश में लगातार पिछले 4 दिनों से तेज़ बारिश हो रही है। कई हिस्सों में भारी बारिश की वजह से फसलों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी पहुंचा है। भारतीय मौसम विभाग ने बताया कि उत्तर प्रदेश में अगले 4 या 5 दिनों तक बारिश का ये सिलसिला जो है वो लगातार जारी रह सकता है। ऐसे में सावधानी रखना बेहद ज़्यादा जरूरी बताया गया है। तो दोस्तों, आप कौन से राज्य से कमेंट करके बताएं, उत्तर प्रदेश के कौन से ज़िले से हैं। आपके यहाँ के मौसम की जानकारी हम आप तक सबसे पहले पहुँचाएंगे। तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।